चेरी टमाटो को अगर आपने एक बार अपने गार्डन में जगह दे दी तो ना तो दोबारा आपको कभी बीज खरीद के लाने पड़ेंगे और ना ही कभी चेरी टमाटो। इनको उगाने के लिए आप एक पका हुआ चेरी टमाटो लीजिए और उससे बीज इकट्ठा कर लीजिए। बीजों को मिट्टी की सरफेस के ऊपर रख के मिट्टी से ढक दीजिए। मॉइस्चर मेंटेन करें और एक हफ्ते में बीज जर्मिनेट हो जाएंगे। अगले 15-20 दिन में आपकी सैपलिंग्स ट्रांसप्लांटेशन के लिए तैयार हो जाएंगी। मिट्टी के लिए आप मिट्टी में रेत जरूर मिलाएं अगर वो चिकनी है। इसके अलावा खाद और थोड़ी नीम खली। 12 से 18 इंच के किसी भी पॉट में आप अपनी तैयार की हुई सैपलिंग्स को ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। टमाटर के पौधों को सिर्फ जरूरत के हिसाब से पानी दें, ज्यादा पानी में ये गल सकते हैं। थोड़े बड़े हो जाएं तब उनको सपोर्ट जरूर दें, क्योंकि चेरी टमाटर एक बेल है और बेल को सहारा देने से उसे मेंटेन करने में आसानी, साथ ही उसकी उपज में भी काफी बढ़ोतरी होती है। आप अभी लगाएंगे तो जून तक आपको चेरी टमाटर काफी मात्रा